दोस्तों ये टाटा का टियागो है। जब गाड़ी चलाता है ब्रेक मारने से साउंड निकलता है। अभी ब्रेक पैड को खुल रहा है, देखता है क्या हुआ। देख सकते हो ब्रेक पैड पूरा ख़राब हो गया, इसलिए ब्रेक मारने से साउंड करता था। इसका लेबल है नहीं, ब्रेक पैड डुप्लीकेट लगाया था कस्टमर ने। सिग्नल दिया नहीं, गाड़ी का पूरा ख़त्म ही हो गया पर। क्लीनर पिन को भी ग्रीस करेगा। ग्रीस करने से ज़्यादा गर्म नहीं होगा डिश, और लॉन्ग जाने के लिए अच्छा है। क्लीनर पिन ग्रीस हो गया। टाटा का ओरिजिनल ब्रेक पे लेके आया है, इसको लगाएगा अभी। ब्रेक पैड को भी फिटिंग कर दिया। शक्ल लगा के और दूसरा साइड में भी करेगा। अभी इधर पे भी खुल रहा हो। इधर पे भी थोड़ा था, और नया ब्रेक पे लेके आने से दोनों साइड का आता है, इसलिए हम दोनों को लगा देगा। इसका भी क्लीवर पिन ग्रीस कर रहा हो। अभी ब्रेक पैड को फिटिंग करेगा। ब्रेक पैड फिटिंग हो गया। अभी 12 नंबर बोल को लगाने से हो गया। अभी सारा को लगा देगा, इसके बाद गाड़ी को सुलाने के लिए जाएगा। अभी गाड़ी को सुला कर देख रहा है, लेकिन कुछ भी अभी साउंड नहीं कर रहा है। ब्रेक को भी मार के देख रहा है, कुछ भी साउंड नहीं निकला। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही था।